इन्हें क्रिकेट के मैच में उलझाए रखो, देखते रहे सुबह से शाम तक बैठे हुए, उन्हें पता ही न चले कौन हमारा खून चूस रहा है। इकबाल ने तो कहा था ना, मस्त रखो जिक्रो फिक्रे सुबह गाई में इसे। उससे कहीं ज्यादा लज्जत जो है वो अब वो मैच देखने में आ रही है। ये तमाम धंधे इसलिए हैं, ये इसमें मगन रहे हैवानों की तरह। और ये भी नोट कर लीजिए, ये भी उनके प्रोटोकॉल में अखलाकी एतबार से इन्हें करप्ट कर दो, जिन्हें शरीर भी न रहे बेटी में और बीवी में।